गाइस ये जो पीसी बिल्ड हुआ है 35,000 का पीसी बिल्ड हुआ है, जिसमें आपको गेमिंग या एडिटिंग करना है, कोडिंग करना है तो वो भी कर सकते हो। Ryzen 5 का प्रोसेसर आएगा, 5500 प्रोसेसर है, 6 कोर 12 थ्रेड का प्रोसेसर, 8x2 3200 मेगाहर्ट्ज की XPG की रैम स्टिक आएगी आपको, 512 GB की NVMe XPG की SSD आएगी, B450 MA Pro Max मदरबोर्ड आएगा MSI का 2 रैम स्लॉट के साथ, 550 वॉट का ओरा का SMPS आएगा आपको, GTX का 1650 गैलेक्स का आपको ग्राफिक कार्ड आएगा 4 GB VRAM के साथ। ये कंप्लीट सेटअप के साथ आपको एक गेमिंग कीबोर्ड माउस कॉम्बो फ्री आएगा। इसमें आपको कैबिनेट आएगा 3 RGB फैन के साथ एंटी स्पोर्ट्स का। ये कंप्लीट सेटअप आपको 35,000 में आ जाएगा। तो गाइस जल्दी से आ जाओ आरजे डिजिटल अलायंस और अपना ड्रीम पीसी बिल्ड करो।